नमस्ते दोस्तों। मैं मेडिकल टिप्स लेके आया हूँ। मैं बताऊँगा आज आपको खांसी की दवा, जिससे आपको सुबह शाम दोपहर 3 टाइम पीने से खांसी में तुरंत आराम मिलेगा और बहुत अच्छा आराम मिलेगा। इसे आपको सुबह शाम दोपहर पीना है। इसके संग में आपको एक एंटीबायोटिक टैबलेट जैसे एजिथ्रोमाइसिन 250 सुबह शाम खाना है, जिससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। इस सिरप का नाम है फेंसिड्रिल। फेंसिड्रिल नाम का सिरप है, ये है सिरप।